चलिए आपका ईयर टेस्ट करते हैं। अब आप इस साउंड को ध्यान से सुनना और यह देखना आपको कितने नंबर तक साउंड सुनाई दिया। सो लेट्स गेट स्टार्ट। इस वीडियो में आपको जितने नंबर तक साउंड सुनाई दिया वह आपके कान की रियल एज बताता है। तो कमेंट में बताइए आपके कान की उम्र कितनी है।